जय श्री महाकाल दोस्तों। तो आज हमारी गाड़ी का छोटा सा एक्सीडेंट हुआ था और हम आए भास्कर ग्लास में। अब मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी। इसका ये हाल है। कुछ नहीं, छोटा सा डिवाइडर पे गाड़ी चढ़ गई थी तो हमने मंगाया ये नया बम्पर। अब ये पुराने बम्पर से जितनी भी क्रोम और ये ग्लॉसी फिनिश हैं इन सबको नए बम्पर में लगा के और बम्पर इसमें लगा दिया जाएगा। अब देखते हैं कल क्या होता है, आगे की डिटेल्स कल देंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड प्लीज़ डू सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।